तो बच्चों, अब अंतिम 4 पंक्तियाँ बच गई है कविता की। मैं उन पंक्तियों के भी अर्थ को बताऊंगा। सबसे पहले 2 पंक्तियाँ लेते हैं हम। मिलजुल के रहो और प्यार करो, एक चीज़ यही तो रहती है। अर्थात यहाँ पर कुछ कठिन शब्द दिए गए हैं। पहला है मिलजुल कर, अर्थात एक दूसरे के साथ प्रेम पूर्वक रहना। दूसरा है प्यार, इसका अर्थ है प्रेम, स्नेह और प्रीति। तो चलिए अब मैं इन 2 पंक्तियों के भावार्थ को बताऊंगा। कवि ने यहाँ पर भारतवासियों के बारे में बताते हुए कहते हैं कि सभी भारतवासी बिना किसी भेदभाव के मिलजुल कर रहते हैं। अनेकता में एकता के दर्शन भारत में ही होते हैं। अर्थात कहने का मतलब ये है कि हम भारतवासी किसी प्रकार का नीच ऊंच का भेदभाव नहीं पालते हैं। अमीर गरीब जैसी भेदभावना हमारे हृदय में नहीं है। हम सब लोग भाईचारे के साथ बड़े प्रेम पूर्वक एक साथ मिलजुल कर रहते हैं और एक साथ अपने सुख दुख को बांट लेते हैं। अंतिम 2 पंक्तियाँ कुछ इस प्रकार है। हम उस देश के वासी हैं जिस देश में गंगा बहती है। यहाँ पर भी कठिन शब्द दिए गए हैं। कठिन शब्दों के नीचे रेखांकित किया गया है। पहला शब्द है देश। देश का अर्थ है वतन, राष्ट्र। और दूसरा शब्द है देश के वासी, अर्थात देश में रहने वाले। तो छात्रों, अब मैं आपको इन 2 पंक्तियों के अर्थ को बताऊंगा। हमें गर्व है कि हम उस भारत भूमि की संतान हैं जिस देश में पवित्र गंगा बहती है। इस भारत भूमि का विकास करना है और इसके गौरव को बढ़ाना है। हम सबका कर्तव्य यह है कि इस देश की विकास में हम सब आगे बढ़ना है। तो इस प्रकार से यह कविता यहाँ पर समाप्त होती है। छात्रों, इन 4 पंक्तियों में आए हुए व्याकरण अंश को हम पढ़ेंगे। इन 4 पंक्तियों में क्रिया शब्द को ढूंढिए। पहला है रहो, अर्थात रहना। करो, अर्थात करना। बहती, अर्थात बहना। अब आपको मैं कुछ गृह कार्य दे रहा हूँ, आप अपने अपने कापियों में कीजिए। सबसे पहला है वाक्य में प्रयोग। पहला शब्द है मिलजुल कर। दूसरा है प्यार। एक और गृह कार्य दे रहा हूँ आपको। आप सभी ने आदर्शवाचन सुना है। इस आदर्शवाचन को एक बार और ध्यान से सुनिए और आप भी इसी प्रकार से गाने की कोशिश कीजिए। छात्रों, अभी तक आप लोगों ने प्रत्येक पंक्ति के भावार्थ को, अर्थ को समझा, जाना और कविता में आए हुए कठिन शब्दों के साथ साथ व्याकरण अंश को भी जाना है। तो इसके बाद हम इस पूरी कविता के सारांश को बताएंगे। ध्यान से सुनिए। प्रस्तुत कविता अर्थात जिस देश में गंगा बहती है नामक कविता के कवि शैलेंद्र कुमार जी हैं। इस गीत के माध्यम से कवि ने भारत भूमि और भारतीयों की विशेषता बताते हुए कहते हैं कि भारतीय हमेशा से सत्यवादी है। उनके होठों पर सच्चाई रहती है, सत्य के मार्ग पर चलते हैं। राजा हरिश्चंद्र इस सत्यता के उदाहरण हैं। भारतीयों का मन अर्थात हृदय स्वच्छ और निर्मल है। उनके हृदय में छल कपट के लिए कोई स्थान नहीं है। आगे शैलेंद्र जी भारतवासियों के बारे में बताते कहते हैं कि हम भारतवासी हैं। हमें गर्व है कि हमारा जन्म इस भारत भूमि पर हुआ है जहाँ गंगा जैसी पवित्र नदी बहती है। भारतीय अपने अतिथियों को देवता के समान मानते हैं।
उनका मान सम्मान सत्कार करते हैं और अपने प्राणों से भी ज़्यादा उनसे प्यार करते हैं। अर्थात अतिथि देवो भव हमारे देश की परंपरा है। इसे चलाते हुए आ रहे हैं और आगे भविष्य में भी चलाएंगे। शैलेंद्र जी और आगे भारतवासियों के बारे में, उनकी विशेषताओं के बारे में बताते हुए कहते हैं कि भारतवासी सदा सादा जीवन भारतीयों की विशेषता है। उन्हें अधिक का लालच लोभ नहीं है। वे लोग थोड़े में ही गुजारा कर लेते हैं। वे अधिक की इच्छा कभी नहीं रखते हैं। स्वभाव से वे संतोषी हैं। भारत वह पवित्र भूमि है जहाँ सभी भारतवासी बिना किसी भेदभाव के मिलजुल कर रहते हैं। अनेकता में एकता के दर्शन भारत में होते हैं। भारत में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं है। ऊंच नीच अमीर गरीब जैसा बिल्कुल भी भेदभाव नहीं रखते हैं। हमें गर्व है कि हम इस भारत भूमि की संतान है। जिस देश में पवित्र गंगा बहती है, इस भारत भूमि का विकास करना और इसके गौरव को बढ़ाना हम सबका कर्तव्य है। इस प्रकार से इस कविता का सारांश समाप्त हुआ। छात्रों, अब मैं आपको इस कविता का उद्देश्य बताऊंगा। बच्चों, अब मैं आपको इस कविता का उद्देश्य समझाऊंगा। इस कविता का मुख्य उद्देश्य बच्चों में कविता को पढ़ने लिखने की प्रेरणा देना, कविता लिखने की प्रेरणा देना, देशभक्ति की भावना जगाना और सत्य, अहिंसा, धर्म, न्याय के मार्ग पर चलने की प्रेरणा देकर मानवीय गुणों का विकास करना ही इस कविता का मुख्य उद्देश्य है। बच्चों, एक बार फिर इस कविता का आदर्श वाचन ध्यान से सुनिए। होठों पे सच्चाई रहती है, जहाँ दिल में सफाई रहती है। हम उस देश के वासी हैं, हम उस देश के वासी हैं, जिस देश में गंगा बहती है, जिस देश में गंगा बहती है। मेहमान जो हमारा होता है, वो जान से प्यारा होता है, वो जान से प्यारा होता है। ज़्यादा का नहीं लालच हमको, थोड़े में गुजारा होता है, थोड़े में गुजारा होता है। मिलजुल के रहो और प्यार करो, एक चीज़ यही तो कहती है। हम उस देश के वासी है, इस देश में गंगा बहती है। हम उस देश के वासी है, जिस देश में गंगा बहती है, जिस देश में गंगा बहती है। होठों पे सच्चाई रहती है, जहाँ दिल में सफाई रहती है। हम उस देश के वासी हैं, हम उस देश के वासी हैं, जिस देश में गंगा बहती है, जिस देश में गंगा